السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاة والسلام على رسوله الأمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ قَالَ إِنِّي جَاعِلُكَ لِلنَّاسِ إِمَامًا قَالَ وَمِن ذُرِّيَّتِي قَالَ لَا يَنَالُ عَهْدِي الظَّالِمِينَ رَبِّ اشْرَحْ لِي صَدْرِي وَيَسِّرْ لِي أَمْرِي وَاحْلُلْ عُقْدَةً مِّن لِّسَانِي يَفْقَهُوا قَوْلِي سُبْحَانَكَ لَا عِلْمَ لَنَا إِلَّا مَا عَلَّمْتَنَا إِنَّكَ أَنتَ الْعَلِيمُ الْحَكِيمُ رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد معزز حاضرین گرامی بزرگو نوجوانو عزیز بچو اور پردہ نشین خواتین اسلام آج کے اس اجتماع میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی قربانیوں کے حوالے سے چند باتیں آپ کی خدمت میں پیش کرنا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اللہ رب العالمین کے ایک چہیتے محبوب اور پیارے بندے ہیں، وہ اللہ کے نبی، اللہ کے رسول، اللہ کے پیغمبر ہیں، اور اللہ رب العالمین نے انہیں اپنا خلیل کہا ہے۔ وَاتَّخَذَ اللَّهُ إِبْرَاهِيمَ خَلِيلًا، اللہ نے ابراہیم علیہ السلام کو خلیل بنا لیا، اسی لیے ابراہیم علیہ السلام کو خلیل اللہ کہا جاتا۔ ابراہیم علیہ السلام کو اللہ نے امام الناس بھی کہا، وہ لوگوں کے امام تھے۔ ابراہیم علیہ السلام کو اللہ نے تنہا ایک امت قرار دیا، ایک جماعت قرار دیا۔ ان ابراہیم کان امتا قانتا للہ حنیفا، ابراہیم علیہ السلام ایک امت تھے، ایک جماعت تھے۔ ابراہیم علیہ السلام کی زندگی مسلسل قربانیوں سے گھری ہوئی ہے، اور ابراہیم علیہ السلام کی زندگی میں ہر موڑ پر قربانیاں موجود ہیں۔ اللہ رب العالمین نے کہا وَتَرَكْنَا عَلَيْهِ فِي الْآخِرِينَ، ہم نے اس قربانی کے عمل کو دوسرے لوگوں میں باقی رکھا، دوسرے لوگوں میں چھوڑ دیا، مشروع قرار دیا، تاکہ لوگ جو ہے قربانی کا عمل انجام دیں۔ یہ قربانی کا موقع جب آتا ہے تو جانور کے چہرے پر، کہہ لیں آپ، یا جانور کی گردن پر ہم چھری پھیرتے ہیں۔ یہ قربانی دراصل اللہ رب العالمین کو نہیں چاہیے۔ اللہ نے قرآن میں کہا ہے لَن يَنَالَ اللَّهَ لُحُومُهَا وَلَا دِمَاؤُهَا وَلَاكِنْ يَنَالُهُ التَّقْوَى مِنْكُمْ، اللہ رب العالمین کو آپ کے جانوروں کا نہ گوشت چاہیے نہ ہی خون چاہیے، لیکن اللہ تعالیٰ آپ کا دل دیکھنا چاہتا ہے کہ آپ جو قربانی کر رہے ہیں، جانور کی گردن پر چھری جو پھیر رہے ہیں، اس کے پیچھے آپ کی نیت کیا ہے۔ یاد رہے کہ اگر آپ نے جانور کی قربانی کرتے ہوئے اپنی نیت کو درست رکھا ہے، یہ عمل اللہ کی خاطر انجام دیا ہے، آپ نے یہ جانور اللہ کے نام پر قربان کیا ہے اور کرنا بھی چاہیے، تو آپ کو قربانی کا یہ عمل اپنے پیچھے بہت سارے اسباق، میسیجز، پیغامات، نصیحتیں اور عبرتیں دیتا ہے کہ لوگو، جس طرح اللہ کی خاطر تم اس جانور کو قربان کر رہے ہو، 15,000-20,000-30,000 کا بکرا لا کر کے اللہ کے نام پر اس جانور کو قربان کر رہے ہو، ایسے ہی تمہیں اپنی زندگی میں اور بہت ساری قربانیاں اللہ کے نام پر دینا چاہیے۔ یہ قربانی کے پیچھے کا مقصد ہونا چاہیے۔ وَلَكِنْ يَنَالُهُ التَّقْوَى مِنْكُمْ، لیکن ہم اور آپ اس قربانی کے مقصد کو بھول کر کے، اس قربانی کے سبب کو بھول کر کے
मेरा बकरा बड़ा है, मेरा बकरा खूबसूरत है, मेरा बकरा जो है तगड़ा है, मेरा बकरा ज़्यादा इसमें गोश्त आएगा, मेरे बकरे की सींग बड़ी है, इसका कान बड़ा है, इसकी पूंछ बड़ी है, इसकी टांगें बड़ी है, इसका पट्ठा मजबूत है, इसका पेट चर्बी वाला नहीं है, ये और इस तरीके की जो महफिलें आपके बच्चे और आप खुद अपनी गलियों में, अपने समाज में, सोसाइटी में कायम करते हैं, तो इससे आपको कुर्बानी का वो मकसद कतई तौर से हासिल नहीं होने वाला है जो कुर्बानी का मकसद हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के उस अमल के पीछे मौजूद था। इसीलिए कुर्बानी के जानवर की गर्दन पर छुरी फेरने से पहले अपनी जिंदगी को देखो, अपनी नीयतों को देखो कि तुम्हारे अंदर किस तरीके की कुर्बानियां करने का जज्बा मौजूद है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम की हम जिंदगी देखें बड़े इख्तिसार के साथ। इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जिंदगी कुर्बानियों के से किस तरीके से भरी हुई है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने हर हाल में अपने रब से अपना ताल्लुक मजबूत रखा है, हर हाल में, किसी भी तरीके के हाल। ये भी कुर्बानी का एक मजहर है, एक अलामत, एक निशानी है कि आपका कनेक्शन किसी भी सूरत हाल में अल्लाह से कटना नहीं चाहिए। लेकिन इंसान का क्या मामला है, पैसा आ गया, खुशहाल हो गया, खुशी का मौका अल्लाह को भूल जाता है, अल्लाह को भूल जाता है, और जैसे ही मुसीबत आई अल्लाह से जुड़ जाता है, जैसे ही परेशानी आई अल्लाह से जुड़ जाता। इब्राहिम अलैहिस्सलाम खुशी गम हर किस्म के हालात में उन्होंने अपने आप को अपने रब से जोड़ करके रखा। एक लंबी मुद्दत गुजरी, इब्राहिम अलैहिस्सलाम के यहाँ औलाद नहीं थी, 80 साल से जायद की उम्र हो गई, लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन से अपना ताल्लुक नहीं छोड़ा कि अल्लाह मैं तुझसे मांग रहा हूँ, तू तो दे ही नहीं रहा है, मैं तेरा रसूल हूँ, तेरा नबी हूँ, तेरा पैगंबर हूँ, तूने मुझे औलाद से नहीं नवाजा। आज देखे हालात थोड़े से बिगड़ जाते तो मुसलमान अल्लाह से शिकवा करने लगता, अल्लाह तबारक व ताला के ताल्लुक से तरह तरह की बातें करने लगता है, अल्लाह ताला को इल्ज़ाम देने लगता है, अल्लाह मुसलमानों की मदद नहीं कर रहा है, अल्लाह फलाने के साथ ऐसा कर रहा है, फलाने के साथ ऐसा कर रहा है, मुसलमानों को देख ही नहीं रहा, मुसलमानों की मदद ही नहीं कर रहा है अल्लाह रब्बुल आलमीन। इस और इस तरीके की बात। इब्राहिम अलैहिस्सलाम की कुर्बानी का जज्बा देखे, हालात जैसे भी हों रब से अपना ताल्लुक मजबूत रखा। लंबी मुद्दत तक औलाद नहीं हुई, रब हबली मिनस सालिहीन, ये वजीफा पढ़ते रहे, पढ़ते रहे, ऐ मेरे रब मुझे नेक और साले औलाद अता फरमा। और जब औलाद हो गई तो आप जानते हैं औलाद के मिल जाने के बाद अल्लाह से अपना ताल्लुक तोड़ा नहीं, बल्कि उस औलाद को, उस बच्चे को, उस लड़के को रब का महबूब बनाने के लिए उसकी बेहतरीन तरबियत भी करते रहे। ये कुर्बानी का आज हमारे यहाँ देखें, लोग जुमा की नमाज में जो है दुकानों में बैठे रहते हैं, जुमा का खुतबा इधर होता है और उधर जो है लोग दुकान में होते हैं, अपने अपने टाइम के हिसाब से आते हैं, अपने अपने तरीके से आते हैं। आप जो है इस तरीके की कुर्बानी अगर नहीं दे सकते फिर मुसलमान क्यों हैं आप, या जो है आप अपने आप को मुसलमान कहते, ईमान वाला कहते, लेकिन आप अल्लाह की मोहब्बत की खातिर कुर्बानी नहीं दे पा रहे। इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जिंदगी में हर हाल में अल्लाह रब्बुल आलमीन से अपने ताल्लुक को मजबूत रखने का जज्बा था। आप देखे शादी हो जाए कई कई दिनों तक लोग नमाज नहीं पढ़ते, यहाँ मसरूफ हूँ, वहाँ मसरूफ हूँ, ये काम है, वो काम है, खुशी का मौका है, लोग अल्लाह ताला को भूल जाते हैं, जबकि खुशी के मौके पर खास तौर से आपका इम्तिहान है। तो ये पहली कुर्बानी। दूसरी कुर्बानी हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम तौहीद की खातिर, तौहीद की खातिर अपनी जिंदगी को दांव पर लगा दिया। तौहीद, अल्लाह तबारक व ताला की तौहीद के साथ समझौता नहीं, समझौता नहीं। आग जलाई गई और इस कदर आग कि उसमें इब्राहिम अलैहिस्सलाम को डाल दिया गया, डाल इतनी जो है लंबी खाई खोदी गई, गढ़ा खोदा गया, आग जलाई गई और आग के शोले गोया कि आसमान से बातें कर रहे हो, इब्राहिम अलैहिस्सलाम को डाल दिया गया। लेकिन इस इम्तिहान में भी अल्लाह रब्बुल आलमीन की तौहीद की खातिर और अकीदे को बचाने के लिए इब्राहिम अलैहिस्सलाम कूद गए, लेकिन हालात से समझौता नहीं किया कि चलो मैं कह देता हूँ कि हाँ ये भी माबूद हैं, ये भी काम आते हैं, ये भी नफा नुकसान के मालिक हैं, नहीं मेरी जिंदगी चली जाए गवारा नहीं। इसी चीज़ को तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत के लोगों से कहा, ला तुशरिक बिल्लाहि शैअन व इन कुत्तिलता औ हुर्रिक्ता, अल्लाह के साथ कभी शरीक नहीं करना किसी को, चाहे तुम्हारे जिस्म की बोटियां कर दी जाए या तुम्हें जिंदा आग में डाल दिया जाए, लेकिन अल्लाह की तौहीद के साथ समझौता नहीं करना। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने इतनी बड़ी कुर्बानी दी
कि उन्होंने अल्लाह की वहदानियत, उसकी यकताई, उसकी तौहीद की खातिर अपने आप को जो है आग तक पहुंचा दिया, और लोगों ने फैसला किया आग में डाला जाए और आग में डाल दिया गया। लेकिन मामला वही है, जब आप अल्लाह की खातिर कुर्बानी देते हैं तो फिर अल्लाह आपकी उस कुर्बानी की लाज रखता है। अल्लाह ने कहा कुल ना या ना रुकूनी बर्दौ व सलामन अला इब्राहिम। इब्राहिम अलैहिस्सलाम तौहीद की खातिर आग में डाले गए, लेकिन उसी तौहीद की वजह से अल्लाह ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम को बचाया और कहा ऐ आग तू ठंडी और सलामती वाली हो जाए इब्राहिम पर, मेरे इब्राहिम को तकलीफ नहीं होनी चाहिए। आज भी हो जो इब्राहिम सा ईमा पैदा आग कर सकती है, अंदाजे गुलिस्ता पैदा। आज हमारे यहाँ देखें तौहीद के मामले में भी हम समझौता कर लेते हैं, यही तो हमारा एक इम्तियाज था, यही हमारी एक खुसूसियत थी कि तौहीद के मामले में कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं। लेकिन आज देखें अहले हदीस घरानों के बच्चों और बच्चियों के गले में तावीज, धागे, टोने, टोटके, मनके, फुलके, न जाने क्या क्या लगा रखे लोगों ने, पैरों में जो है धागे बात करके रखे नजर के। और गांव वगैरह में देखे तो कहते हैं बुरी नजर से बचाने के लिए यहां काजल का जो है वो लगा दिया जाता है, फेर दिया जाता है, बुरी नजर से बचते। ये सारे अकीदे की खुराफात, ये सब अकीदे की खुराफात है, आपके अकीदे का बिगाड़ है। तो तौहीद के मामले में अपने आप को इतना निडर रखें, इतना मजबूत रखें कि तौहीद पर जर्रा बराबर आँच नहीं आनी चाहिए। ये इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जिंदगी का एक मैसेज है। और ऐसे ही इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह की मोहब्बत की खातिर घर और खानदान की भी कुर्बानी दी। बाप को समझाया क्या है अब्बू जान आप ऐसी चीज़ों की इबादत क्यों करते हैं जो आपके लिए किसी किस्म से नफ़ा और नुकसान की मालिक नहीं, आप शैतान की इबादत न करें, शैतान के रास्ते पर न चलें, अल्लाह की बात को मान लें, अल्लाह से करीब हो जाएं, अल्लाह की इबादत करने वाले हो जाएं। तो बाप ने धमकी दी अराग़िबुन अंता अन आलिहति या इब्राहिम, इब्राहिम तुम मुझे मेरे माबूदों से दूर करना चाहते हो, लइन लम तंतही बाज आ जाओ, ये काम करना छोड़ दो, और अगर नहीं छोड़ा तो सुनो अगर बाज नहीं आए लअर्जुमन्नका पत्थर से मार मार कर हलाक कर दूंगा, वहजुरनी मलिया छोड़ दो मुझे, चले जाओ यहां से निकल जाओ। इब्राहिम अलैहिस्सलाम अल्लाह की मोहब्बत की खातिर इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कुर्बानी दी, अपना घर छोड़ दिया, खानदान छोड़ दिया, जमीन छोड़ दी जहां पैदा हुए थे, जिस इलाके में उठना बैठना रहना सहना बचपन की जिंदगी गुजरी थी वो इलाका अल्लाह की मोहब्बत की खातिर छोड़ दिया कि अगर ये लोग मेरी बात नहीं मानते, मेरी जान के दर पर हैं और मुझे यहां से भगा रहे हैं तो अल्लाह की खातिर मैं हिजरत करने के लिए तैयार हूं। ये जज्बा, ये जुनून, ये हौसला, ये हिम्मत अल्लाह की तौहीद, अल्लाह की मोहब्बत की खातिर इस कुर्बानी के पीछे ये जज्बा होना चाहिए और अल्लाह की खातिर ये कुर्बानी देने का हौसला होना चाहिए। हमारा मकसद क्या है, ये इबादतें हम क्यों करते हैं, नमाज क्यों पढ़ते हैं, रोज़े क्यों रखते हैं, कुर्बानी क्यों करते हैं, हज उमरा किस लिए करते हैं, ताकि हमारा रब हमसे खुश हो जाए, हमारा अल्लाह हमसे राज़ी हो जाए, हमारा रब हमसे राज़ी और खुश हो करके हमें जन्नत में दाखिला दे दे। इब्राहिम अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी में पूरी ज़िंदगी यही काम रहा, अल्लाह को राज़ी करना है। और याद रहे जन्नत से भी बड़ी नेमत यह है कि अल्लाह आपसे राज़ी हो जाए, अल्लाह आपसे खुश हो जाए। और सहाबा किराम ने जब कुर्बानियाँ दी तो अल्लाह ताला ने बदले में उनको यही सर्टिफिकेट दिया रज़ी अल्लाह अन्हुम व रदू अन, अल्लाह की खातिर कुर्बानी दोगे अल्लाह आपसे राज़ी होगा। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह को खुश करने के लिए एक कदम और इख्तियार किया, अल्लाह ने हुक्म दिया बेटे को और बीवी को, हाजरा और इस्माईल अलैहिस्सलाम को मक्का की उस सरजमीन में छोड़ करके आ जाओ जहाँ कोई आबाद नहीं था, जहाँ उस वक्त कोई नहीं था, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हुक्म दिया। और ये बेटा भी कौन सा है जो एक लंबी दुआओं और लंबी मुद्दतों के बाद पैदा हुआ, एक लंबी मुद्दत के बाद पैदा हुआ है, बुढ़ापे का सहारा, आंखों की रौनक है, बुढ़ापे में बोझ उठाने वाला बनेगा और जो है जिंदगी में काम आने वाला बनेगा। अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि बेटे इस्माईल और बीवी हाजरा को मक्का की जमीन में छोड़ करके आ जाओ। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह की खातिर छोड़ दिया, लेकिन जब पलटे तो दुआ किया इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने रब्बना इन्नी अस्कंतु मिन ज़ुर्रियती बिवादिन غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاه اے میرے رب میں نے ان کو یہاں چھوڑا ہے یہ ایسی جگہ ہے آج آباد نہیں ہے کل کو یہ آباد ہوگی ربنا ليقيموا الصلاه اے اللہ یہاں چھوڑ کر کے جا رہا ہوں تاکہ یہ نماز قائم کرے
فَجْعَلْ أَفْئِدَةً مِّنَ النَّاسِ تَهْوِي إِلَيْهِ, لہٰذا اے اللہ تو لوگوں کے دلوں میں اس جگہ کی محبت کو ڈال دے کہ لوگ اس جگہ سے محبت کریں. اور آج ہمیں مکہ سے اسی لیے محبت ہے, خانہ کعبہ سے اسی لیے محبت ہے کہ اللہ کا گھر ہے, اور ابراہیم علیہ السلام نے اس گھر سے محبت کے لیے اللہ رب العالمین سے دعائیں. کہ آج دیکھیں غریب انسان بھی وہاں نہیں جا سکتا, لیکن کعبہ کو دیکھتا ہے, اس کی فوٹوز دیکھتا ہے, مکہ کے بارے میں سنتا ہے, اس کے اندر شوق آتا ہے کہ کاش کہیں سے میں بھی پہنچ جاؤں, کاش میں بھی پہنچ. اور ایک مالدار ہے, مال ہے ان کے پاس, لیکن اس کے باوجود بڑھاپے کا انتظار کر رہے ہیں. ابھی اسی مسئلے پر گفتگو ہو رہی تھی. تو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے, اللہ نے حکم دیا کہ بیٹے کو چھوڑاؤ, چھوڑ دیا, بیوی کو چھوڑاؤ, چھوڑ دیا. ایسے ہی ہماری زندگی میں بھی جب اللہ کی جانب سے حکم آ جائے, رک جاؤ, رک جاؤ. جب آ جائے اب کھڑے ہونا ہے, کھڑے ہو جاؤ. جب حکم آ جائے اب یہ کام کرنا, یہ کام. جانور کو قربان کر دینا یہ اصل نہیں ہے, قربانی کے موقع پر دو چار بکرے ذبح کر دینا یہ اصل نہیں ہے. یہ تو ایک یادگار ہے, یہ تو ایک نمونہ ہے, یہ تو ایک مثال ہے کہ جیسے جانور کو قربان کر رہے ہو ایسے ہی تمہاری زندگی میں قدم قدم پر قربانی کا جذبہ اللہ کی محبت اور رضا کی خاطر ہونا چاہیے. اور سب سے بڑی قربانی آپ جانتے, بیٹے کی قربانی کے حوالے سے ابراہیم علیہ السلام کی زندگی دیکھتے ہیں, جانتے ہیں آپ, بار بار آپ سنتے ہیں, تمام لوگوں کو یہ واقعہ معلوم ہے. ابراہیم علیہ السلام ایک لمبی مدت کے بعد بیٹا ہوا, اللہ نے خواب دکھایا قربان کرو, ذبح کرو اس کو. ابراہیم علیہ السلام نے بیٹے کو بلایا, فلما بلغ ما السعی قال یا بنی انی ارى فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا ترى. آج دیکھیں کہ اللہ کی محبت کی خاطر ہم شادیوں میں بھی جو ہے سمجھوتا کرنے کے لیے تیار نہیں, کہ اللہ کی بات ہے ہم یہی کریں گے وہ نہیں کریں گے جو سماج کر رہا, نہیں کرتے ہم. ایک باپ اللہ کی محبت کی خاطر بیٹے کو قربان کرنے کے لیے تیار ہو گیا, لیکن آج کا باپ ہے کہ بیٹے کی محبت میں اللہ رب العالمین کی باتوں پر عمل کرنے کے لیے تیار نہیں, یا خاندان والوں کی محبت کے چکر میں, بیوی کی محبت کے چکر میں, ماں کی محبت کے چکر, کہ ماں جہیز چاہ رہی ہے, بیوی جو ہے جہیز کا مطالبہ کر رہی ہے, ورنہ جو ہے زندگی بھر آنے والی بہو کو سننا پڑے گا. تو بیٹے, بیوی, ماں, خاندان, خاندان والے کیا کہیں گے, ان خاندان والوں کے چکر میں اللہ رب العالمین کی محبت کی خاطر جو ہے جہیز اور ان جیسی چیزوں سے سمجھوتا کر رہا. ایک باپ یہ ہے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام, خواب دیکھا, ذبح کر رہا ہوں, بیٹے کو بلایا, بیٹا کیا کہتے ہو, فنظر ماذا ترا, میں نے دیکھا ہے کہ اپنے ہاتھ سے تمہیں ذبح کر رہا ہوں, کیا کہتے ہو. باپ ایسا, بیٹا ایسا. اور آپ جانتے بیٹا ایسا کب ہوگا, جب آپ بیٹے کی, بیٹی کی پیدائش سے پہلے نیک اور صالح اولاد اللہ سے مانگیں گے, رب ہب لی من الصالحین, رب ہب لی. آج لوگ رونا روتے نا, بیٹا بگڑ گیا ہے سنتا نہیں ہے, بیٹی بگڑ گئی ہے سنتی نہیں ہے, یہاں وہاں جا رہی ہے, میری بات نہیں سنتی, ماں کی بات نہیں سنتی ہے, جو اپنے چکر میں اپنی چیزوں میں مشغول ہے. کیوں؟ اس لیے کہ آپ نے اولاد کی پیدائش سے پہلے اولاد مانگا تو تھا, لیکن نیک اولاد کا سوال اللہ سے آپ نے نہیں کیا تھا, آپ نے اولاد کے نیک ہونے کی اللہ تعالیٰ سے دعا نہیں کی تھی. اور اس میں ایک اور بات, آپ کا کردار اپنے باپ دادا کے ساتھ جیسا ہوگا, آپ اپنے سامنے اپنی اولاد سے ویسا ہی رویہ پائیں گے. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو جب باپ نے نہ گھر سے نکالا, ابراہیم علیہ السلام نے گھر چھوڑنے کی قربانی دے دی, باپ سے جدا ہو گئے اور باپ نے نکال دیا, تو باپ کو برا بھلا نہیں کہا, کہا سلام علیک, جا رہا ہوں, چھوڑ کر جا رہا ہوں آپ کو, ساستغفر لک ربی, میں آپ کے لیے اپنے رب سے مغفرت کروں گا. آپ جانتے ابراہیم علیہ السلام نے ایک بیٹا ہونے کی حیثیت سے اپنے باپ کے سامنے ایک عمدہ کردار پیش کیا تھا, اب جب ابراہیم علیہ السلام باپ بنے اور ایک بیٹا سامنے اسماعیل کی صورت میں, وہ جو ایک لمبی مدت کے بعد پیدا ہوا اور جس کے بارے میں دیکھا کہ میں اس کو اپنے ہاتھ سے ذبح کر رہا ہوں, سوال کرتے ہیں فنظر مادہ ترا, بیٹے بتا کیا میں تجھے واقعی اللہ کے راستے میں ذبح کر دوں. بیٹے کی طرف سے کیا جواب آتا ہے, آپ جیسے ہوں گے, آپ کا رویہ اپنے باپ دادا کے ساتھ جیسا ہوگا, آپ کی اولاد آپ کے سامنے وہی رویہ پیش کرے گی, جو بوو گے وہی کاٹو گے, جو آپ نے بیج ڈالا ہے وہی جو ہے پیدا ہو کر کے آپ کو سامنے نظر آئے گا. بیٹا جواب دیتا ہے, ابو جان
या अबति फ़अल मा तुमर, अब्बू जान आपको जो हुक्म मिला कर जाइए। सतजिदुनी इंशा अल्लाह मिन साबिरीन, जहाँ तक रही बात मेरी तो आप मुझे सब्र करने वाला पाएंगे, मैं आपकी बात और अल्लाह की मोहब्बत की खातिर इससे जो है मुड़ने के लिए पीछे हटने के लिए तैयार नहीं हूँ। अल्लाह ने क्या जिक्र किया आगे, फलम्मा अस्लमा, दोनों तैयार हो गए, रेडियो वचल्लहू लिल जबीन, बेटे को पेशानी के बल लिटा दिया गया, छुरी तेज कर ली, ज़बा करने के लिए बिल्कुल तैयार। वनादैनाहु अय्या इब्राहिम, अल्लाह ने पुकारा इब्राहिम, कद सद्दक्तर रुया, बस कीजिए बस कीजिए इब्राहिम, कद सद्दक्तर रुया, इन्ना कदालिका नजज़िल मुहसिनीन, इन्ना हादा लहुल बलाउल मुबीन। अल्लाह ने कहा ये तो हम इम्तिहान ले रहे थे आपका, ये इम्तिहान आपका ले, आप जिंदा हैं, कदम कदम पर आपका इम्तिहान है, आप चल रहे हैं आपका इम्तिहान है, आप मार्केट में आपका इम्तिहान है, आप घर में हैं आपका इम्तिहान है, आप कुंवारे हैं आपका इम्तिहान है, आप शादीशुदा हैं आपका इम्तिहान है, एक मुसलमान की पूरी जिंदगी इम्तिहान से भरी पड़ी है। एक मुसलमान को दुनिया में इसलिए वो मौजूद है ताकि देखा जाए एक इंसान के बारे में, ये देख लिया जाए वो अल्लाह की मोहब्बत की खातिर काम करता है या लोगों को दिखाने के लिए काम करता है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम जिनके पास एक लंबी मुद्दत तक औलाद नहीं थी, अल्लाह ने जब औलाद दिया तो उसी औलाद को आजमाइश बना दिया। पता क्या चला, औलाद ना हो तब भी आजमाइश, तब भी आपको कुर्बानी देना है, और औलाद हो जाए तब भी आजमाइश। इब्राहिम अलैहिस्सलाम की औलाद नहीं थी, अल्लाह की रहमत से मायूस नहीं हुए, अल्लाह से ताल्लुक मजबूत रखा, औलाद हो गई, अल्लाह ने कहा ज़बा करो, ज़बा करने के लिए तैयार हो गए। अल्लाह देखना चाहता है कि आपके दिल में अल्लाह की मोहब्बत ज़्यादा है या आपके घर वालों की, आपके माल की, दुकान की, मकान की मोहब्बत ज़्यादा है। मेरे भाई और बुज़ुर्गों, ये इब्राहिम अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी का मैसेज है, ये पैगाम है, और ये आने वाली कुर्बानी या इस तरीके की और कुर्बानियाँ जो आइंदा सालों में आप करेंगे, ये साल आते रहेंगे, 10 ज़िलहिज्जा का दिन आता रहेगा, कुर्बानी के अय्याम आते रहेंगे, लेकिन हम और आपको जो सीखना है वो सीखने की कोशिश करना चाहिए। जानवर आप 20,000 का ले लें, 50,000 का ले लें, 1,00,000 का ले लें, लेकिन अगर यहाँ आपका जज्बा ठीक नहीं है तो फिर आप 60 साल कुर्बानी कर जाएं, उस कुर्बानी करने का ज़र्रा बराबर फ़ायदा आपको नहीं होगा। आपके अंदर हौसला, आपके अंदर जज्बा, आपके अंदर मोहब्बत वही होनी चाहिए जो इब्राहिम अलैहिस्सलाम के दिल में मौजूद थी, और वो मोहब्बत ऐसी थी कि अल्लाह की मोहब्बत की खातिर सारी चीज़ों को कुर्बान कर दिया, और जब सारी चीज़ों को कुर्बान किया तो अल्लाह क्या कहते हैं, वतरकना अलैहि फिल आखिरीन, ये अमल अल्लाह को इतना पसंद आया कि अल्लाह ने कुर्बानी के इस अमल को आने वाले तमाम लोगों के दरमियान जो मुसलमान हैं उनके लिए मशरू करार दे दिया। और सिर्फ इब्राहिम अलैहिस्सलाम नहीं, बल्कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम की पूरी फैमिली, चाहे दोनों बेटे हों या दोनों बीवियाँ हों, इन सब ने बड़ी कुर्बानियाँ दी अल्लाह की खातिर, बड़ी कुर्बानियाँ दी। आप जानते हैं इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जब बीवी हाजरा और इस्माइल को वहाँ उस मैदान में छोड़ा, जब पलटने लगे तो बीवी ने पूछा कि आप तो हमारे ज़िम्मेदार हैं, मैं अपने अल्फाज में बोल रहा हूँ, आप तो हमारे ज़िम्मेदार हैं, हमारी ज़िम्मेदारी आपके हाथों में, अब यहाँ इस मैदान में हमें छोड़ करके जा रहे हैं किसके भरोसे। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कोई जवाब नहीं दिया, फिर से सवाल हुआ, कोई जवाब नहीं, फिर खुद हाजरा ने कहा अल्लाहु अमरका बिहादा, क्या अल्लाह ने आपको इसका हुक्म दिया है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने सिर्फ इतना कहा ना, हाँ, इब्राहिम अलैहिस्सलाम का जवाब था हाँ, ये अल्लाह का हुक्म है। तब बीवी हाजरा ने क्या जवाब दिया, इज़न ला युज़िउना, का ठीक है फिर जाइए आप, फिर जाइए, तब अल्लाह हमें ज़ाय और बर्बाद नहीं करे, तब अल्लाह, आप अल्लाह के हो जाए अल्लाह आपका हो जाएगा। आप जब अल्लाह के कामों में, अल्लाह की मोहब्बत में, अल्लाह की रजा के रास्ते में आप जब दूसरों को लेकर के आएंगे, अरे भाई उसके घर में 2 बकरे आए, मैं 3 लेकर के आऊंगा, उसने अपनी बेटी की शादी में 15,00,000 खर्चा किया था, मैं 20 करूंगा, उसने जो है इतने बारातियों को बुलाया था, मैं इतने को बुलाऊं। मनिल तमसा रिज़ल्लाही बिसखतिन नास रदियल्लाहु अन्हु वार्दानुन नास, जो अल्लाह को खुश करना चाहेगा, चाहे लोग नाराज हो परवाह नहीं उसको, तो रिजल्ट क्या आता पता है, अल्लाह भी खुश होता है
और लोगों को भी इस बंदे से खुश कर देता है। वमन इल्तमसा रिज़ा الناس بسخط الله سخط الله عليه واسخط عنه الناس, फरमाया जो लोगों को खुश करके अल्लाह को नाराज करे तो ऐसे बंदे से अल्लाह भी नाराज होता है और दूसरे लोगों को भी ऐसे बंदे से नाराज करता है। हमारी सारी मोहब्बत है दूसरों के लिए, हमारा सिर्फ दावा है कि हमें सबसे ज्यादा अल्लाह से मोहब्बत है, लेकिन अल्लाह की मोहब्बत की खातिर अभी जो है नींद की कुर्बानी देना हो नींद की कुर्बानी नहीं देते, वक्त की कुर्बानी देना हो हम वक्त की कुर्बानी नहीं देते, जानवर की गर्दन पर छुरी फेरते हुए हमें अपने अंदर ये एहसास पैदा करना चाहिए, अपने अंदर से तकब्बुर, अना, हसद, चुगलखोरी और गीबत, इन जैसी तमाम चीज़ों की कुर्बानी हमें देना है और अल्लाह की मोहब्बत की खातिर हमें ज़िंदगी गुजारना है। इसीलिए जानवर की गर्दन पर छुरी फेरने से पहले आप दुआ भी पढ़ते हुए अपनी ज़बान से ये जुमला कहते हैं, इन्ना सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन, मेरी नमाज, मेरी कुर्बानी, मेरा जीना, मेरा मरना सिर्फ अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए। क्या ये सिर्फ कहने के लिए? क्या सिर्फ कहने के लिए? ये कहने के लिए नहीं होना चाहिए, ये कहने के लिए नहीं होना चाहिए। अल्लाह की मोहब्बत जहां आ गई वहां आप तमाम चीजों की कुर्बानी दें। आज देखिए यही प्रोग्राम चल रहा, वक्त की कुर्बानी देने के लिए लोग तैयार नहीं, घरों में बैठे होंगे, कोई मोबाइल चला रहा होगा, कोई नुक्कड़ पे होगा, कोई यहां होगा, कोई वहां होगा। अल्लाह की मोहब्बत की खातिर वक्त की कुर्बानी हम नहीं दे सकते। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमसे कुर्बानियां चाहता, कुर्बानियां चाहता। इसीलिए दुनिया की जिंदगी को मोमिन के लिए जेल कहा गया, अद्दुनिया सिजनुल मोमिन। और एक कैदी को पता है कदम कदम पर कुर्बानी देना पड़ता है। कैदी का मतलब क्या है? जेल में क्या होता है? आपकी मर्जी का कुछ नहीं होता जेल में, जो मिल गया सब्र करो, जैसा मिल गया सब्र करो, गुजारते जाओ अपनी जिंदगी। ऐसे ही एक मोमिन का मामला है, दुनिया में आए हो तो ये जेल है आपके लिए, यहां आपके लिए सब बेहतर हो, सब चंगा हो, सब भला हो, ये नामुमकिन है। ये ना, अगर आप मोमिन हैं तो ये नामुमकिन है, लेकिन अगर आपका ताल्लुक किसी और जमात से तो फिर हो सकता है दुनिया आपके लिए जन्नत हो जाए, हो सकता है दुनिया आपके लिए बेहतरीन हो जाए, लेकिन ये दुनिया एक मोमिन के लिए जेल है। इस कुर्बानी के मौके से और आइंदा जिंदगी में जितनी कुर्बानी के मौके आपके सामने आने वाले हैं, आप अपने आप में ये इरादा करें, तहैया करें कि अल्लाह की मोहब्बत की खातिर आप ख्वाहिशात की कुर्बानी देंगे, ख्वाहिशात की कुर्बानी। आप देखें हमारा ईमान एक चाय पर फिसल जाता है, दोस्त बुला लेता है चलो चाय पी करके आएंगे, चलो खाना खा करके आएंगे, यहां नमाज का वक्त हो गया है, नमाज के लिए नहीं आएंगे हम, दोस्त की मोहब्बत की खातिर ख्वाहिशात की कुर्बानी हम नहीं दे सकते। अल्लाह इधर बुला रहा और दोस्त उधर बुला रहा, दोस्त की मोहब्बत की खातिर हम चले गए। अल्लाह की मोहब्बत की खातिर ख्वाहिशात की कुर्बानी देना सीखें। नंबर दो, जैसे आप 15-20 हज़ार का बकरा लाते हैं, ज़बह करते हैं, ऐसे ही मजीद और बड़े पैमाने पर माल की कुर्बानी देने का जज्बा हमारी ज़िंदगी में होना चाहिए। और अल्हम्दुलिल्लाह ये बहुत हद तक हमारे लोगों के दरमियान मौजूद भी है, लेकिन और ज़्यादा बड़े पैमाने पर यह चीज़ होनी चाहिए। ऐसे ही जान की कुर्बानी, अगर कोई मौका आए कि हमें अल्लाह की खातिर अपनी जान कुर्बान करना हो तो हमें ज़र्रा बराबर भी उसके अंदर हिचकिचाहट नहीं महसूस करना चाहिए। वक्त की कुर्बानी देने का जज्बा हो, आप देखें इमाम साहब एक वक्त की नमाज एक आध दो मिनट ज्यादा हो जाए तो लोग इमाम साहब को सुनाने लगते, भाई ऐसा क्या जरूरी काम है आपके यहां कि एक दो मिनट में आपका काम बिगड़ गया? बाहर जाकर के खड़े होकर मोबाइल ही चलाओगे ना, दुकान में जाकर के बैठ के ग्राहक का इंतजार ही करोगे ना। इमाम ने एक मिनट नमाज लंबी पढ़ा दिया तो आपकी जो है पेशानी पर बल पड़ने लगते हैं, कौन सी मोहब्बत है आपको? अलग ठीक है, इमाम साहब को ख्याल रखना चाहिए, अच्छी बात है, लेकिन कभी एक आध वक्त अगर ऐसा हो गया या इमाम एक आध वक्त पीछे आ गया तो आपकी पेशानी पर बल पड़ जाए तो ये कौन सी मोहब्बत है आपके दिल में अल्लाह के लिए? तो इन सारी चीज़ों का वक्त की कुर्बानी देने का जज्बा होना चाहिए। और ऐसे ही अना और नाक की कुर्बानी, आज हमारे यहाँ देखिए ये भी बड़ा मसला हो गया, ये भी अना नाक क्यों, नाक का मसला हमने बना लिया, नहीं नहीं समझौता नहीं करेंगे, करेंगे ऐसे ही करेंगे, जो समाज में चल रहा लोग क्या कहेंगे, लोग क्या कहेंगे, ये चक्कर चल रहा है हमारे यहाँ, ये चक्कर चल रहा, अरे फलानी बिरादरी में दूसरी बिरादरी में शादी कर दिया, लोग क्या कहेंगे, खान हो करके तुमने जो उसमें शादी कर दिया, चौधरी हो के उधर शादी कर दिया, अंसारी या शेख या और पता नहीं क्या क्या लगा उधर शादी कर दिया, हमारे यहां तो ये नहीं चलता। अरे भाई इस्लाम में ये नहीं चलता, इस्लाम में ये नहीं चलता कि जात बिरादरी को अपनी आना का मसला बना करके आपने जो अपनी लड़कियों को बूढ़ी कर रखा है, अपनी लड़कियों को अपने घर में बिठा करके उनकी उम्रें आप बढ़ा रहे हैं,
अल्लाह की मोहब्बत की खातिर कुर्बानी देना सीखे और अपनी अना और अपनी नाक की कुर्बानी देंगे तो अल्लाह ताला को ये चीज़ बड़ी पसंद है। और एक आखिरी बात, दूसरों के लिए अपनी ज़रूरियात की कुर्बानी देने का जज्बा भी होना चाहिए। ये सहाबा इकराम के यहाँ था, ये सहाबा आपके यहाँ कोई चीज़ मौजूद हो, आपको उसकी ज़रूरत है, लेकिन दूसरा बंदा है उसको आपसे ज़्यादा ज़रूरत है। इस्लाम ये कहता है ईसार का जज्बा होना चाहिए आपके यहाँ, उस बंदे को वो चीज़ दे दो, उसकी ज़रूरत पूरी होगी, अल्लाह आपकी ज़रूरत को पूरी कर देगा। इसी बेहतरीन सिफत की बिना पर अल्लाह ने अंसार सहाबा की तारीफ़ की, का वही उसरून अला अनफुसिहिम वलौ काना बिहिम खसासा, कि ये लोग अपने ऊपर दूसरों को तरजीह देते हैं हालांकि खुद ज़रूरतमंद हैं, लेकिन दूसरों की ज़रूरत का ख्याल रखते हैं अल्लाह की मोहब्बत की खातिर। इसको ईसार कहा जाता है, ये कुर्बानी से बड़ा अमल है, ये जज्बा भी हमारे दिलों के अंदर होना चाहिए। तो कुर्बानी के मौके से जहां आप जानवर की कुर्बानी करते हैं, वही इन सारी चीजों की कुर्बानी देने का हौसला और जज्बा और हिम्मत भी अपने अंदर पैदा करें, वरना जैसा कि मैंने कहा कुर्बानी के अय्याम आते रहेंगे, आप जानवर ज़बह करते रहेंगे, आपकी ज़िंदगी गुजरती जाएगी, लेकिन आप इससे सबक हासिल नहीं करेंगे तो फिर आपकी नीयतें अल्लाह देखता है और नीयतों के हिसाब से अल्लाह कल क़यामत के दिन आपको बदला देगा कि आपने रियाकारी के लिए जानवर कुर्बान किया था या अल्लाह की मोहब्बत की खातिर कुर्बान किया था। ये चंद बातें थी जो मैंने आपके सामने रखने की कोशिश की। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है अल्लाह सभी को अपनी ज़िंदगी में कुर्बानी के जो असबाक़ हैं, जो पैगामात हैं, उनको समझने और उन्हें अपनी ज़िंदगी में नाफिज़ करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह हमें ख्वाहिशात की कुर्बानी देने, माल की कुर्बानी देने, जान की कुर्बानी पेश करने, वक्त की कुर्बानी, आना और नाक की कुर्बानी और दूसरों के लिए अपनी ज़रूरियात की कुर्बानी देने का जज्बा अल्लाह हमें अपने अंदर पैदा करने की तौफीक दे। आमीन। वसल्लल्लाहु अला नबी करीम, रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ऐसे ही फ़ायदेमंद इस्लामिक वीडियोस देखने और मनहज सलफ पर किताब व सुन्नत की तालीमात को आम करने में हमारा ताउन करें, ताकि आपके लिए ज़रियाए नजात, जन्नत के हुसूल का सबब, साथ ही माल में बरकत व इजाफे का जरिया भी बने। आमीन। जज़ाकअल्लाहु खैरन।